जैस्मिन नाच पड़ते हैं खबरों की तरफ। बिरसा जैविक उद्यान में वन्य प्राणी सुरक्षा सप्ताह का किया गया आयोजन। शनिवार की सुबह बिरसा जैविक उद्यान ओरमांझी में वन्य प्राणी सुरक्षा सप्ताह कार्यक्रम का आयोजन किया गया। कार्यक्रम के पहले दिन प्रभात फेरी उद्यान परिसर से लाल बहादुर शास्त्री चौक ओरमांझी होते हुए प्रखंड मुख्यालय तक निकालकर लोगों को जानवरों की सुरक्षा व लोगों से ज्यादा वृक्षारोपण करने के लिए जागरूक किया गया। इस दौरान उद्यान के कर्मी हाथों में बैनर पोस्टर लिए हुए थे। प्रभात फेरी को उद्यान के डायरेक्टर ने हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। उद्यान प्रबंधक द्वारा उद्यान परिसर में एक सप्ताह तक विभिन्न तरह के कार्यक्रम किया जाएगा। आज भगवान बिरसा बायोलॉजिकल जैविक उद्यान में ओरमांझी रांची झारखंड में वन्य प्राणी सप्ताह का शुभारंभ हम लोग प्रभात फेरी से करके हमारे निदेशक श्री जब्बार सिंह के द्वारा हरा झंडा दिखा के रवाना किया गया। और हमारे सभी पशुपालक कर्मी, हमारे जितने रेंजर, पशु चिकित्सक एवं अन्य सभी कर्मी लोग भाग लिए। और हम लोग स्वच्छता अभियान, आज 2 अक्टूबर महात्मा गांधी जयंती के अवसर पर स्वच्छता अभियान का भी अभियान हम लोग का साफ सफाई पर भी हम लोग झाड़ू देते हुए कार्यक्रम को शुरुआत किए हैं। एवं इस कार्यक्रम को हम लोग आशा करते हैं कि सभी वन्य प्राणी हमारे ये वन्य प्राणी सप्ताह के उद्देश्य को पूरा करेंगे और हम लोग वन्य प्राणी को बचाने के लिए, उसका संरक्षण के लिए एवं संवर्धन के लिए सभी सतत प्रयास करते रहेंगे। प्रभात फेरी हम लोग बिरसा जैविक उद्यान ओरमांझी चकला स्थित जो पार्क है वहाँ से शुरुआत करके ओरमांझी प्रखंड कार्यालय परिसर तक गए और वहाँ से पुनः वापस आके फिर हम लोग परिसर में घूमे। डॉक्टर ओम प्रकाश साहू, पशु चिकित्सक पदाधिकारी, भगवान बिरसा जैविक उद्यान।